क्या आपने कभी सोचा है कि माइक्रोवेव खाना इतनी जल्दी कैसे पकाता है? चलिए आज इस विज्ञान को समझते हैं। माइक्रोवेव एक प्रकार का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है जिसे माइक्रोवेव्स कहा जाता है। जब आप माइक्रोवेव ऑन करते हैं तो ये रेडिएशन आपके खाने में मौजूद पानी के अणुओं को हिलाने लगते हैं। ये अणु बहुत तेजी से हिलते हैं और इस गति से गर्मी पैदा होती है। यही गर्मी आपके खाने को पकाती है। माइक्रोवेव में खाना पकाना सुरक्षित है, लेकिन ध्यान रखें कि मेटल का बर्तन इस्तेमाल न करें क्योंकि वो स्पार्क कर सकता है।